सर पिछले साल डॉग बाइट के लगभग कितने केस आए? हमारे पास जिला अस्पताल में अभी पिछले साल डॉग बाइट के केस 21,882 केस हम लोगों ने रिकॉर्ड करे हैं, जिसमें पिछले महीने में ही हमारे पास 2608 केस थे। तो दिन ब दिन डॉग बाइट के केसेस तो बढ़ते जा रहे हैं, जिससे ना डॉग बाइट के इंजेक्शन से भी खपत बढ़ती है। तो अभी पिछले अस्पताल में कल यही चीज़ देखने में आई थी कि इटली से कुछ पर्यटक आए थे, तो उनको भी महाकाल लोक के एरिया में कोई डॉग बाइट वगैरह का इंसिडेंस हुआ था। ठीक सर, आपका नाम? मैं डॉक्टर नीतराज गौड़, आरएमओ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल उज्जैन। थैंक यू।